हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर न्यू ब्लॉग। आज के ब्लॉग में पिछले ब्लॉग में मैंने आपको दिखाया था कि पेड़ पौधे और वो जो वो प्यारा सा पेड़ था जिससे मैंने चटनी लगाई थी वो अब टूट गया। आइए मैं दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ का ये पीछे का टूट गया। मैंने इसकी देसी जुगाड़ से मैंने यहाँ पे से इसका ये लगा दिया, थोड़ा सा इसको मोड़ के कर दिया, तब ये अभी भी चल रहा है। तो गाइस दूसरी चीज़ मैं दिखाना चाहता हूँ, इधर आइए। पिछली बार कोई चिड़िया नहीं आई थी, तो इस बार ना दिन में ना कोई एक चिड़िया आई थी जो कि बैठ गई थी, तो मैंने यहाँ ऊपर तो बैठा दिया था उसे, लेकिन वो बैठी नहीं तो अंदर घुस गई। फिर बाद में देखने आया तो वो उड़ के भाग गई। चलो बाय।